स्टैंड नहीं है, इसको आपको अलग से परचेस करना होता है। क्या प्राइस पड़ता है स्टैंड का? स्टैंड का आपका होता है 1400। अगर आपने कोई एक्सटेंडेड वारंटी किया हुआ है तो उसमें 10% डिस्काउंट मिलेगा, जो कि 1260 का आएगा। फिक्स होता है। कैसे टूट, मतलब क्या टूटने का डर रहता है? बॉडी, ये जो बेस है ना, प्लास्टिक इसीलिए, प्लास्टिक का इसीलिए। हाँ, प्लास्टिक का इसीलिए। अगर आप चाहते हैं इसको स्टैंड ट्रॉली में रखेंगे तो आप रख सकते हैं, कोई इशू नहीं है। पीछे कुछ स्पेस का जरूरत पड़ता है क्या इसमें? हाँ, जितना होगा उसने कर दिया। हाथ देके देखिए कूलिंग आ रहा है कि नहीं। ठीक है ना, अभी 3 घंटा चलेगा ऐसे। ठीक है, कुछ नहीं रखेंगे, 3 घंटा बाद इसको ऑफ करना चाहिए तो ऑफ कर सकते हैं। ये आपका टेम्परेचर कंट्रोल जहाँ पे है, ये अभी 3 में लगा हुआ है। ठीक है, गर्मी के मौसम में ज़्यादा कूलिंग होगा तो आपको 5-6 डालना होगा, और भी कम ठंडा चाहिए तो आपको 1-2। ऑफ कभी भी मत कीजिएगा। ठीक है, और ये जो बटन देख रहे हैं डिफ़ॉल्ट वाला बटन है, इसको आपको 2 दिन बाद करना होगा, क्योंकि ये अगर नहीं करेंगे तो कूलिंग नीचे नहीं आएगा और ज़्यादा आइस आ जाएगा तो ये दरवाज़ा खोलेगा नहीं, जोर से खींचेंगे टूट जाएगा। ठीक है, ये चिरा ट्रे है आपका दूध बटर रखने के लिए, खाना वाना रखने के लिए। नीचे का आपका वेजिटेबल बॉक्स और इधर बोतल वगैरह ये सब कुछ। ठीक है, और नीचे जो ट्रे है आपका, ये आपका आलू प्याज ये सब स्टोर करने के लिए। कूलिंग नहीं आएगा इसमें। ठीक है, इसमें कूलिंग नहीं आएगा। अच्छा, ये सिर्फ ऐसे नॉर्मल स्टोरेज है ना? ये नॉर्मल स्टोरेज के लिए। ठीक है, इधर साइड में हाथ दीजिए, देखिए गर्म हो रहा है, और भी ज़्यादा गर्म होगा, डरने की कोई बात नहीं है। ठीक है, और जो बोल रहा था अगर कभी भी ज़्यादा बारिश हो, ओवर स्वेटिंग होता है, आप इधर आइए, ये जो देख रहे हैं पॉट, ठीक है, इसमें आपको पानी गिर सकता है। अगर कभी भी ओवरफ्लो करे तो इसको थोड़ा सामने से खींच के एक कपड़ा लेना है, किसी को खोलना नहीं है। किसमें गिरेगा पानी? अच्छा, ठीक है, खोलना नहीं है आपको, सिर्फ सोप करके बाहर फेंक देना है। ठीक है, और कुछ नहीं। ये आपका मैनुअल बुक की, ठीक है ना, इधर रखते हैं। और कुछ जानकारी चाहिए इसके बारे में? अभी 3 घंटे चले दीजिए इसको। अच्छा, इसकी वारंटी का कैसे है? वारंटी आपका 1 साल का है। ठीक है, वारंटी आपका 1 साल का दिया हुआ है, और जो 10 साल तक आपका कंप्रेसर का वारंटी है। और आपने एक्सटेंड कितने साल का किया है? एक्सटेंड वो उसके साथ ही मिला कुछ 1.5 ईयर। हाँ, ठीक है, अगर आपने 2 साल का किया तो 3 साल का आपका वारंटी है इसमें। ठीक है ना, वो मैं देख के बता दूंगा। स्टेबलाइजर नहीं होने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा इसमें? ऐसा लिखा है? नहीं, ये फ्री स्टेबलाइजर रिक्वायरमेंट है। ठीक है ना। हाँ। क्या होता है, लेकिन आपको अगर लगे कि मुझे ये सेफली चलाना है तो आपको स्टेबलाइजर डाल के चलाइए तो बेहतर है, क्योंकि अब पहले क्या होता है, कभी भी वोल्टेज फ्लक्चुएशन की वजह से बंद हो सकता है मशीन, लेकिन आपका टेक्नोलॉजी का बंद नहीं होगा, ये आपका चलेगा। अगर फ्लक्चुएशन माइनर होगा तो चलेगा, लेकिन वही फ्लक्चुएशन हफ्ते में 4-5 बार आ रहा है तो वो दिक्कत है मशीन में। अच्छा, ठीक है, नहीं तो आप बिना रुके चला सकते हैं। ठीक है, ठीक है, ठीक है। और कुछ